ये चीज जी वाकई ये चीज जबरदस्त जबरदस्त अच्छी है ना। देखो ना हम हैप्पी न्यू ईयर पे आए हैं हैप्पी न्यू ईयर पे सारे इकट्ठे हैं जनाब हैप्पी न्यू ईयर कबीर। हैप्पी न्यू ईयर जी हैप्पी न्यू ईयर हैप्पी न्यू ईयर एंड वेलकम ओह हसनैन वाह जी वाह ਵੀ ਇੰਜ ਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਸ ਇੰਜ ਹੀ ਕੀ ਦੇਖੋ ਬਾਕੀ ਇੰਜ ਹੀ ਕੀਤਾ ਨੇ ਬਸ ਇਹ ਕੀ ਕੋਲ ਚੜਾਉਂਦੇ ਨਾਲ ਫਾਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਹਾਂ ਫਾਲ ਆ ਰਹੀ यहाँ पे आओ तो नजर आओगे आप भी यार ये देखो ना सामने ये पॉइंट है हाँ जी फायरवर्क्स अच्छा है जबरदस्त जी जबरदस्त फायरवर्क्स अच्छा है यार बहुत अच्छा है यार बहुत अच्छा है थोड़ा करीब आ की करना है नहीं आप लोग आ रहे हो यार सही क्लियर आ रहे थे थैंक यू कबीर ब्रो थैंक यू कबीर ब्रो नहीं क्लियर आ रहे हो सारे कोई भाईजान भी और मैं देखे ना यार न्यू ईयर का जो है ना वो देखे ना हमने सबूत एक बनाना है तो मनु भी खबू भी लगाया है न्यू ईयर का हमने सबूत एक इकट्ठा किया कि हम इकट्ठे थे न्यू ईयर पे सारे हैं आमिर हम न्यू ईयर पे इकट्ठे थे सारे जबरदस्त जी अफनान मजा है ना इधर जबरदस्त जी जबरदस्त बस जी और नहीं बस यार एंडी जल्दी फिर जरूर क्या बोलो जरूर मेरा लियो थले लाइट ऑन की थी ना वो कबीर थले हाँ वो लाइट्स ऑन है ना हाँ नीचे देख फोटो लगे